यहाँ पर एक चीज़ ध्यान देने वाली है। साफ सफाई कर रहा था मैं, सभी आईसीस के पिन ट्रेस कर रहा था। उसमें वो ये है, यहाँ पर आप देख सकते हैं नो साउंड फॉल्ट के लिए सर्विस मैनुअल की सहायता से मैं आपको ये जानकारी दे दूं। आज हम बनाने जा रहे हैं सोनी का डीवीडी होम थिएटर सिस्टम, जिसका मॉडल नंबर आप देख सकते हैं DAV-TZ210। क्या फॉल्ट है इसमें, ज़रा एक बार इसको हम समझ लेते हैं। जिन हमारे प्रिय मित्र का है, उन्होंने कहा है कि इसमें कुछ स्पीकर्स में आवाज़ आती है, कुछ में नहीं आती है। क्या है ये, इसको हम थोड़ा समझेंगे। और शिकायत ये भी है कि चलते चलते प्रोटेक्शन लिख कर आता है। उन्होंने कहा है कि कुछ तो भी इसमें उन्होंने काम किसी से करवाया था। खैर, इसको हम देखते हैं। फिलहाल नो साउंड के लिए जो कि इसमें साउंड नहीं आती है, उसके लिए हमें सबसे पहले क्या देखना होगा। लगभग सभी स्पीकर्स पॉइंट पे सप्लाई तो सेम है। सिर्फ एक जो है, क्या है ये, सब वूफर के अंदर दिक्कत है। सब वूफर के पॉइंट पे सप्लाई कम है और इनपुट सप्लाई का हाफ एन वोल्टेज आना चाहिए, सब वूफर में कम है। क्या है, इसको हम देखेंगे अपने हिसाब से। और साफ सफाई तो की है उन्होंने, लेकिन हम भी इसका प्राथमिक उपचार करेंगे। चलिए करते हैं इस पे काम। हमने इस पीसीबी को निकाल रखा है और जैसा कि मैं देख पा रहा हूँ, इसकी कंडीशन बिल्कुल भी ठीक नहीं है।
साथ ही साथ यहाँ पर खरोच के निशान भी हैं। चलिए हम इसकी धुलाई करते हैं जरा, प्राथमिक उपचार जिसे मैं कहता हूँ। जितना संभव हो सका उतना हमने क्लीन किया है, आप देख सकते हैं। अब जो हम काम करेंगे वो ये कि इसके जो आईसी के पिंस के बीच में थोड़ी क्लीनिंग करेंगे ब्लेड की सहायता से। और साथ ही साथ ये जो 3 आईसी हमने रिप्लेस करनी है उसे भी रिप्लेस करेंगे। या फिर रिप्लेस करने से पहले एक बार इसकी सिचुएशन हम देख लें। पहले ये नो साउंड में था, सिर्फ एक ही स्पीकर में आवाज़ थी और वो थी सेंटर स्पीकर, मुझे जहाँ तक याद है। चलिए देखते हैं। यहाँ पर एक चीज़ ध्यान देने वाली है। साफ सफाई कर रहा था मैं, सभी आईसीस के पिन ट्रेस कर रहा था, उसमें वो ये है, यहाँ पर आप देख सकते हैं। और ये पिन मुझे लगता है इस रेगुलेटर आईसी के पिन नंबर 1 पे जाती है। और यहाँ पे भी कुछ हिस्से जो हैं काफ़ी। चलिए इसको हम ट्रेस करते हैं, देखते हैं क्या है ये। पूरी तरीके से फिट कर दिया है हमने। और जो यहाँ पर हमने दिक्कत दिखाई थी उसको भी हमने क्लीन कर दिया है। ये यूएसबी के लिए जो 5 वोल्ट बनती है उसकी रेगुलेटर आईसी है। अब जो है प्रॉब्लम जो है और जहाँ पर थी वहीं की वहीं है, कोई बदलाव नहीं है उसमें। अब हम जो काम करेंगे वो ये कि ये तीनों आईसी हम रिप्लेस करेंगे। जो ड्राइव की आईसी है, वोल्टेजेस वगैरह सभी हमने चेक किए हैं, परफेक्ट है, कोई दिक्कत नहीं है। चाहे वो डिजिटल साउंड हो या एनालॉग, डिजिटल की सप्लाई हो या एनालॉग की सप्लाई हो, दोनों ही परफेक्ट है, सही है। फाइनली हम ये तीनों आईसी रिप्लेस करेंगे। जैसा कि आप देख सकते हैं हमने इसके तीनों आईसी को निकाल रखा है और हमने नई आईसी मंगा रखी है। अभी हम इसको रिप्लेस करेंगे। जैसा कि आप देख सकते हैं हमने ये तीनों आईसी रिप्लेस कर दी है। चलिए अब हम इसको फिट करेंगे। फिट करने के बाद देखते हैं। इधर आओ गेट गेट।
ऑल चैनल वर्किंग गुड, एवरीथिंग वर्किंग गुड। चलिए अब हम इसको फिट करेंगे। ज़्यादा देर तक ऑन नहीं रखना है विदाउट हीट सिंक, इस बात का ध्यान रखें। पहले जो हमने मधुर संगीत का आनंद लिया था वो पेन ड्राइव के माध्यम से लिया था, और अब जो हमने लगाया है वो ऑडियो इनपुट के माध्यम से। यदि आपको ध्यान होगा तो पहले सबवूफर में 9 वोल्ट थे स्पीकर पॉइंट्स पे, अब जो है वो सही है। चलिए अब हम इसको फिट करेंगे, रेडी फॉर डिलीवरी। जिन हमारे मित्र का है वो ले जा सकते हैं। नो साउंड फॉल्ट के लिए सर्विस मैनुअल की सहायता से मैं आपको ये जानकारी दे दूं। पिन नंबर 18, 19, 20 NSP म्यूट, सॉफ्ट म्यूट, PG म्यूट, 3.3 वोल्ट की सप्लाई है, इस पर ज़रूर ध्यान दें। तीनों ही ICO पे ये सप्लाई कॉमन है, आनी चाहिए। पूरी तरीके से फिट कर दिया है, रेडी फॉर डिलीवरी। जिन हमारे मित्र का है वो ले जा सकते हैं।